अभिनेत्री कंगना रनौत ने उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में हुए अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की हत्या पर इशारों में रिएक्शन दिया है। कंगना रनौत ने रविवार सुबह इंस्टाग्राम स्टोरी में सीएम योगी की एक तस्वीर शेयर की और लिखा कि धर्म की स्थापना सिर्फ इसके पालन से नहीं होती बल्कि अधर्म के नाश से होती है। कंगना रनौत ने सीधे तौर पर अपने पोस्ट में अतीक अहमद और अशरफ की हत्या का जिक्र नहीं किया है। हालांकि उनके इस पोस्ट में सीएम योगी वाले मीम और धर्म अधर्म के जिक्र से साफ है कि उनका निशाना किधर है। कंगना रनौत ने इंस्टाग्राम पोस्ट में लिखा है कि शास्त्र कहते हैं कि धर्म की स्थापना सिर्फ धर्म के पालन से नहीं होती, अधर्म के नाश से भी होती है। इसी पोस्ट में नीचे उन्होंने लिखा है कि अयोध्या में तपस्वी राजाओं की परंपरा है जिन्होंने भारत का उद्धार किया है। जय श्री राम। इस पोस्ट में कंगना ने उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ की एक तस्वीर लगाई है और वायरल मीम की लाइन शेयर की है जिसमें लिखा है, आप लोग रोना बंद कर दीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है। कई मौकों पर इस लाइन के साथ मीम्स वायरल होते रहे हैं। गौरतलब है कि कंगना रनौत अपनी बेबाकी और विवादित बयानबाजी के लिए मशहूर हैं। एक्ट्रेस कई मुद्दों पर खुलकर अपने विचार रखने के लिए भी जानी जाती हैं। इससे पहले अतीक के बेटे असद अहमद के एनकाउंटर के बाद भी कंगना रनौत ने खुशी जाहिर की थी। उन्होंने सीएम योगी को टैग करते हुए लिखा था कि मेरे भैया जैसा कोई नहीं। और अब एक बार फिर से कंगना रनौत ने ये मीम शेयर किया है।